I've been waiting for somebody like me. बात करते हैं अपने यूट्यूब चैनल पे एस एक्टिंग राइडर पे। तो आज का ब्लॉग कुछ भी नहीं होगा, तो घर में ही ब्लॉग होगा। तो घर में मेरा तो पहले का एग्जॉस्ट वगैरह था, ये मेरा ओरिजिनल एग्जॉस्ट देख सकते हो। ये मेरा पूरा नया मैं ख़रीदा था एकरा बोविक का। इसको मैं इंस्टॉल अभी करके तुम लोग को साउंड दिखाने वाला हूँ। तो साउंड क्वालिटी कैसा होता है आप लोग को दिखाते हैं। तो इधर में कुछ बच्चे लोग आया है मेरा वीडियो देखने के लिए, बाइक वगैरह देखता है। तो हम लोग के घर के पास ही रहता है ये लोग, तो मुझे फॉलो करता है ये लोग। तो अच्छा है, ऐसे फॉलो करना पड़ता है, क्योंकि ये लोग फॉलो करोगे तो हम लोग लाइफ में कुछ कर सकते हैं। इस लोग की वजह से हम लोग सपोर्ट मिलता है। तो चलो चलते हैं और इसको इंस्टॉल करते हैं, उसके बाद साउंड क्वालिटी आप लोग को सुनाते हैं गाइस। चलो। तो गाइस अभी फाइनली एग्जॉस्ट आ चुका है, देख सकते हो, एकरा पोविक का और हस्बैंड का, मेरा बाइक का एग्जॉस्ट। तो अभी इसको इंस्टॉल करते हैं, उसके बाद आप लोग को साउंड क्वालिटी सुनाते हैं। तो आप लोग वीडियो में बने रहना और इसको लगाते हैं, उसके बाद साउंड क्वालिटी चेक करना गाइस। चलो लगाते हैं इधर। रुको गाइस, इसको खोलना पड़ता है। तुम बैठो बैठो बैठो। इस बोल्टू को खोलते हैं, इस नट को खोलते हैं, उसके बाद लगाते हैं, नहीं तो गिर जाता है ये। ऐसे करके बस दिखाने के लिए लगा रहा हूँ गाइस। पहले रख चुका है, देख सकते हो। ऐसे ही दिखाने के लिए लगा दिया गाइस, देख सकते हो, दिखाने के लिए लगा दिया। तो अभी साउंड क्वालिटी आप लोग चेक करो गाइस। चलो। गाइस ये मेरा ओरिजिनल साउंड है, देख सकते हो बाइक का। तो गाइस ये मेरा ओरिजिनल साउंड है। तो इसका तो हो चुका है, अभी एकरा पोविक लगाने वाले हैं। तो आप लोग वीडियो में बने रहना, एकरा पोविक का साउंड आप लोग को सुनाते हैं गाइस। चलो कैमरा को पकड़ो आप। तो कैमरा पकड़ लिया, चलो इसको खोलते हैं। इसको तो ऐसे साउंड चेक करना पड़ेगा। तो फाइनली ऐसे ही लगा दिया मैंने, क्योंकि आप लोग को सुनाने के लिए लगाए हैं हमने। तो आज कल ये इसका साउंड सुनाते हैं, उसके बाद जब लाइफ में फुल सिस्टम एग्जॉस्ट बनाएंगे तो ज़रूर आप लोग को सुनाएंगे और एक बार। तो अब के लिए इसको ऐसे ही रख देता है और साउंड क्वालिटी आप लोग को सुनाते हैं बस। चलो देखो। कैसा लगा साउंड क्वालिटी आप लोग ज़रूर बताना। तो कैसा है एकरा पोविक का और मेरा रियल एग्जॉस्ट का साउंड क्वालिटी आप लोग देख सकते हो। ये मेरा एकरा पोविक का साउंड क्वालिटी। तो अभी मैं जो यूज़ करता हूँ साउंड, वो उसको चेक करो पहले। तो स्टार्ट करो गाड़ी। ये मेरा रियल साउंड देख सकते हो, रियल साउंड ज़बरदस्त मस्त है, रियल साउंड ज़बरदस्त मस्त है। तो रियल साउंड चेक कर सकते हो। ओ भाई गाइस देख सकते हो साउंड कैसा है। तो कैसा मेरा रियल साउंड है आप लोग जरूर जानते हो, देख सकते हो। ओ भाई बहुत धमाकेदार साउंड मारता है मेरा बाइक। तो गाइस कैसा लगा साउंड क्वालिटी आप लोग ज़रूर कमेंट करना। तो ऐसे ही सपोर्ट करते रहना, थैंक यू सो मच। और मेरा एकरा पोविक का साउंड आप लोग सुन सकते हो जब मैं फुल सिस्टम एग्जॉस्ट करूँगा, तो बहुत अच्छा होगा मेरा बाइक में मॉडिफिकेशन। तो अभी तक यही मॉडिफिकेशन किया और 4 इंडिकेटर लगाए हैं। तो लाइफ में और अच्छा मॉडिफिकेशन करेंगे, आप लोग जब सपोर्ट करोगे तो ज़रूर करेंगे। तो इतना ही ब्लॉग में, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग के लिए। तब तक के लिए टाटा बाय बाय और लव यू ऑल गाइस। तो चलो।
took you out and showed you the city. How'd you let somebody so pretty's what they say?